Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम गाइस, हेलो एवरीवन। उम्मीद करते हैं कि सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आयरन रोड्स वगैरह माइलिंग कैसे की जाती हैं फर्नेस में डाल के। तो हमने फैक्ट्री को विज़िट किया, तो अगेन फिर हमने वीडियो बनाई। तो पहले तो हमने आयरन रोड्स बनाने का तरीका बताया था, कैसे बनते हैं, किस तरह फर्नेस में डाल के उनको कैसे सीधा किया जाता है, कर्व का किया जाता है, फिर मटेरियल तैयार होता है आयरन रोड्स का। तो अब हम आपको बताएँगे कि आयरन रोड्स माइल कैसे किए जाते हैं। तो आप ये हमारे साथ जुड़े रहिएगा, पूरी वीडियो वॉच। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी हमारी न्यू अपडेट आए या वीडियोस आए तो वो आपके साथ शेयर होती रहे।